स्पेस एक ऐसा अंधेरा है जिसकी कोई इंतहा नहीं और इसमें एक गहरी खामोशी है। लेकिन यहाँ कुछ ऐसी पुरस्कार आवाजें हैं जो अंधेरे को मजीद राजदार बनाती हैं। इस वीडियो में उन अंधेरों में डूबकर उन अनजान आवाजों को सुने और समझेंगे कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए उन आवाजों को सुनने के लिए आपने वीडियो को एंड तक देखना है और बोर बिल्कुल भी नहीं होना। नासा के प्रोब्स ने स्पेस में कुछ ऐसी अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिनको सुनने के बाद हर इंसान की अकल दंग रह जाती है। आज से तकरीबन 44 साल पहले 5 सितंबर 1977 को नासा ने एक स्पेस प्रोब वॉयेजर 1 इंटरस्टेलर स्पेस के लिए रवाना किया था। वॉयेजर 1 डीप स्पेस में 61,500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल कर रहा है। 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में इंटर होने के बाद नासा साइंटिस्ट को वॉयेजर 1 की तरफ से ऐसा सिग्नल रिसीव हुआ जो उन्हें हैरान कर गया। उसको डिकोड करने के बाद पता चला कि ये वॉयेजर 1 की तरफ से अजीबो गरीब साउंड वेव्स हैं। ये आवाज अर्थ से तकरीबन 1400 करोड़ किलोमीटर की दूरी पर रिकॉर्ड की गई थी और उसकी इंटेंसिटी कांस्टेंट थी, मतलब लो या एंड नहीं हो रही थी। इवन दैट 3 साल गुजर गए तब जाकर इस अजीब सी आवाज की इंटेंसिटी लो हुई। अब सबसे नोटिसेबल बात तो ये थी कि जिस पॉइंट पर पहली दफा वॉयेजर 1 ने इस आवाज को रिकॉर्ड किया था, 3 सालों के बाद वो उस पॉइंट से 160 करोड़ किलोमीटर दूर जा चुका था, लेकिन फिर भी ये आवाज वैसी ही थी। 160 करोड़ किलोमीटर पता है कितना होता है? इसको आप ऐसे समझे कि जमीन से चांद तक 4000 चक्कर लगाए जाएं तब ये इतना डिस्टेंस बनता है। अब स्पेस में इतने लंबे फासले तक फैलने वाली आवाज आखिर आ कहां से रही थी? इस बात ने स्पेस मिशन एक्सपर्ट्स को परेशान करके रख दिया। देखें, अब साउंड वेव्स तो मैकेनिकल वेव्स हैं और उन्हें ट्रैवल करने के लिए जरूरत होती है मीडियम की, सिंपल फिजिक्स, और स्पेस में तो कोई मीडियम लाइक एटमॉस्फेयर ही नहीं। देन स्पेस में तो साउंड वेव्स ट्रैवल ही नहीं कर सकती, तो ये आवाज कैसे रिकॉर्ड हुई? बट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स तो स्पेस में ट्रैवल कर सकती है ना, बिकॉज दे डू नॉट नीड एनी मीडियम फॉर देयर प्रोपिगेशन। वॉयेजर 1 ने इन वेव्स को रिकॉर्ड करके अर्थ तक भेजा ताकि हम इन्हें डिकोड करके सुन सकें, और ये थी वो अनोखी आवाज। कुछ साइंटिस्ट ने बोला कि यह आवाज स्पेस में मौजूद प्लाज्मा वेव्स के ट्रैवल करने से आई होगी, बट कुछ रिसर्चर्स कहते हैं कि डीप स्पेस में कुछ ऐसी कुव्वतें हैं जिनकी एनर्जी की वजह से यह आवाज पैदा होती है, मतलब कोई एलियंस वगैरह। वॉयेजर 1 अपने एंटीना से ये वेव्स कैप्चर करके उन्हें रेडियो सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है और फिर अर्थ की तरफ भेज देता है। 2007 में भी एक ऐसा ही वाकया हुआ। रिसर्चर्स को कुछ ऐसी आवाजों की इंफॉर्मेशन मिलती है जो 1 सेकंड से भी कम वक्त में गायब हो जाती हैं। इन आवाजों को FRB मतलब फास्ट रेडियो बर्स्ट कहा जाता है, जो कुछ ऐसी सुनाई देती हैं। अब कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि ये रेडियो बर्स्ट किसी सुपरनोवा एक्सप्लोजन का नतीजा हो सकती है। सुपरनोवा एक बहुत बड़े स्टार के धमाके का नाम है। जब एक स्टार का न्यूक्लियर फ्यूल खत्म हो जाता है तो इसके कोर में आयरन बन जाता है। आयरन की फ्यूजन से एनर्जी नहीं निकलती और स्टार का कोर अनस्टेबल हो जाता है। इस इंस्टेबिलिटी की वजह से स्टार के कोर में एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होता है जिसे हम सुपरनोवा कहते हैं। तो ये साउंड वेव्स किसी सुपरनोवा एक्सप्लोजन का नतीजा हो सकती हैं। कुछ एक्सपर्ट्स ये भी कहते हैं कि दूसरे प्लैनेट्स में एलियंस अपनी स्पेसशिप्स को इन रेडियो बर्स्ट के जरिए चार्ज करते हैं, तो शायद कुछ रेडियो बर्स्ट हमारे स्पेसशिप से कोलाइड कर गए हों या पास से गुजरे हों, तो हमें भी ऐसी आवाजें सुनाई देती हों। वेरी स्ट्रेंज, मतलब कि किसी को भी कंफर्म नहीं है कि आवाजें आती कहां से हैं। वॉयेजर 2, जो कि नासा ने हमारे अपने सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स की स्टडी के लिए लॉन्च किया था, उसने भी कुछ ऐसी आवाजें रिकॉर्ड की हैं जो समझ से बाहर हैं। जैसा कि जुपिटर का एक चांद है जिसका नाम है गैनीमीड, और ये उसकी आवाज है जो आपको डराने वाली है।
आप नहीं डरे होंगे। अच्छा, तो ये जो गैनीमेड है ये एक ऐसा वाहिद चांद है जिसका अपना मैग्नेटिक फील्ड है। जिस तरह से अर्थ के पास मैग्नेटिक फील्ड है ना, और अर्थ के नॉर्थ और साउथ पोल्स हैं, बिल्कुल वैसे ही जब चार्ज पार्टिकल्स अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से टकराते हैं तो इस टकराव के दौरान चार्ज पार्टिकल्स अर्थ के अपर एटमॉस्फेयर में घुस जाते हैं और वहां के एटम्स और मॉलिक्यूल्स के साथ कोलाइड करते हैं। इन कोलिजन्स के नतीजे में एनर्जी रिलीज होती है जिसे रोशनी के रूप में देखा जा सकता है। ये अलग अलग ग्रीन, पिंक, पर्पल, ब्लू और व्हाइट कलर्स में पैटर्न्स होते हैं और इन्हें हम पोलर लाइट्स कहते हैं। ये तो हो गई अर्थ की बात। अब जुपिटर के मून गैनीमेड पर भी ऐसी ही पोलर लाइट्स बनती हैं क्योंकि गैनीमेड जुपिटर के बहुत करीब है और उसकी मैग्नेटिक फील्ड जुपिटर के मैग्नेटिक फील्ड में शामिल है। जब जुपिटर के मैग्नेटिक फील्ड में कोई तब्दीली होती है तो गैनीमेड पर भी इसका असर पड़ता है। गैनीमेड की मैग्नेटिक फील्ड और जुपिटर की मैग्नेटिक फील्ड के बीच में इंटरेक्शंस होती हैं। इस इंटरेक्शन के दौरान चार्ज पार्टिकल्स गैनीमेड के मैग्नेटिक फील्ड से कोलाइड करते हैं। इस कोलिजन के नतीजे में एनर्जी रिलीज होती है जो कि पोलर लाइट्स की शक्ल इख्तियार कर लेती है। तो शायद ये पोलर लाइट्स की कन्वर्टेड साउंड हो। स्पेस की कुछ पुरस्कार आवाजें जो कि हमें इस अनलिमिटेड यूनिवर्स के राज और गहराइयों में ले जाती हैं। तो ये आवाजें किसी और जिंदगी का पता देती हैं या फिर स्पेस में साइंटिफिक फिनोमेनन्स का नतीजा है। ये राज अभी तक हालात के धुंधले पर्दे में छुपे हुए हैं। अगर आपको स्पेस की ये कहानियां पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि स्पेस के ऐसे और भी राज आपके लिए हम इस चैनल पे लाते रहेंगे।